हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल डॉक्टर सोनू कुमार में। मैं डॉक्टर सोनू कुमार आज आपको बताने वाला हूं डॉक्सी 100 टैबलेट और डॉक्सी लैब कैप्सूल के बारे में। इन दोनों का यूज आपको किस प्रकार करना चाहिए और इनमें क्या क्या अंतर पाए जाते हैं और इसके साल्ट के बारे में और इसके प्राइस और इसकी डोज और लेने का सही तरीका और इसका इन दोनों का यूज किन किन बीमारियों में किया जाता है। वीडियो चालू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक देखें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपको किसी भी मेडिसिन के बारे में जानकारी चाहिए तो हमें कमेंट्स बॉक्स में बताएं। आइए अब बात कर लेते हैं डॉक्सी 100 टैबलेट और डॉक्सी लैब कैप्सूल के बारे में। मैं डॉक्टर सोनू कुमार आज आपको इसकी सही और अच्छी और इसके बारे में एक एक डिटेल में बताने वाला हूं। आइए अब बात कर लेते हैं डॉक्सी लैब एंड डॉक्सी 100 टैबलेट के बारे में। सबसे पहले बात कर लेते हैं इनकी प्राइस की। डॉक्सी लैब कैप्सूल जो होता है ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल सकता है, जिसकी प्राइस होती है 53 रुपये। और डॉक्सी 100 टैबलेट की प्राइस होती है 45 रुपये। इसके प्राइस में कोई ज़्यादा फर्क नहीं होता है और ये दोनों ही जेनिक मेडिसिन में आते हैं। ये देखिए, इसमें 8 गोलियाँ आती है और इसमें ये 10 कैप्सूल का पत्ता आता है, जो कि लिबर्टी कंपनी का होता है, जो कि बहुत अच्छी कंपनी है। और इसकी कंपनी होती है इंडाकस। ये भी बहुत अच्छी कंपनी होती है। आइए अब बात कर लेते हैं इनके साल्ट के बारे में। इसमें जो साल्ट होता है वो होता है डॉक्सीसिलिन एंड लैसिड एसिड। और कैप्सूल में जो साल्ट होता है वो होता है डॉक्सीसिलिन एम्ब्रोक्सोल कैप्सूल। इन दोनों का यूज जो किया जाता है वो किया जाता है जैसे कि खांसी हो, पुरानी से पुरानी खांसी हो, गले में दुखन रहती हो या छाती में किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन हो, इन दोनों का यूज उसमें किया जाता है। लेकिन हाँ, आज मैं आपको इसके बारे में लेने की सही विधि और इन दोनों का यूज अलग अलग किस प्रकार की बीमारी में होना चाहिए, आज मैं ये आपको सब डिटेल में बताने वाला हूँ। सबसे पहले बात कर लेते हैं डॉक्सी लैब कैप्सूल के बारे में। डॉक्सी लैब कैप्सूल जो होता है ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल सकता है। डॉक्सी लैब कैप्सूल आपको डॉक्सी कैप्सूल, डॉक्सी लैब, डॉक्सीलिन कैप्सूल के नाम से किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल सकता है। डॉक्सीलिन 100 इसमें पाया जाता है और एम्ब्रोक्सिन हाइड्रोक्लोराइड 7.5 mg में पाया जाता है। डॉक्सी कैप्सूल का यूज जो किया जाता है वो किया जाता है कि आपको किसी भी प्रकार की खांसी रहती हो, पुरानी से पुरानी खांसी में ये सबसे अच्छा कैप्सूल और असरदार कैप्सूल है। गले में दुखन रहती हो, जैसे कि ठंड के मौसम में ठंडा गर्म पीने से आपके गले में दुखन रहने लगती है तो आप इस कैप्सूल का यूज कर सकते हैं। यह कैप्सूल गले में दुखन, छाती में मलगम जमा हो, छाती में खैड़ रहती हो, गले में दुखन रहती हो, आपको रात को नींद नहीं आती है और छाती में खैड़ या गले में खैड़ रहती है तो आप इस कैप्सूल का यूज कर सकते हैं। और हाँ, मैं आज आपको इसके बारे में एक और जानकारी देने वाला हूँ। अगर आपके घर में कोई भी प्रेगनेंसी में इस कैप्सूल का यूज करता है तो इसे उसका यूज करने ना दें, क्योंकि यह उसके लिए घातक हो सकता है। डॉक्सीलैब कैप्सूल का यूज प्रेगनेंसी में महिलाओं को नहीं करना चाहिए, यह उसके लिए खतरनाक होता है। अगर आपको इसका यूज करना है तो आप अपने डॉक्टर की सलाह से डॉक्सी लैब कैप्सूल का यूज करें। प्रेगनेंसी के दौरान महिलाओं को इसका यूज नहीं करना चाहिए। डॉक्सी लैब पुरानी से पुरानी खांसी के लिए सबसे अच्छा कैप्सूल है या यह एक एंटीबायोटिक कैप्सूल होता है। डॉक्सी लैब कैप्सूल जो होता है यह एक एंटीबायोटिक कैप्सूल होता है जिसका यूज खांसी के दौरान किया जाता है। छाती में किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन हो, गले में दुखन हो, फेफड़ों में खांसी के कारण दर्द रहता है तो आप इस कैप्सूल का उपयोग कर सकते हैं। आइए अब बात कर लेते हैं डॉक्सी 100 टैबलेट के बारे में। इसमें जो साल्ट होता है वो होता है डॉक्सीलिन 100 mg और लैसिड एसिड जो होता है ये होता है इसमें 0.90 मिलियन स्पोर्स, ये इसमें 90 मिलियन पोर्स होता है। डॉक्सी 100 टैबलेट का यूज जो किया जाता है वो भी खांसी के लिए किया जाता है, लेकिन
इसमें जो लैसिड एसिड साल्ट होता है इसका यूज पेट के लिए किया जाता है। जैसे कि आपके पेट में किसी भी प्रकार की गर्मी हो, पेट खराब रहता हो या मुंह आ जाता हो, उससे काले काले मुंह में छाले पड़ जाते हैं, काले पड़ जाते हैं या सफ़ेद पड़ जाते हैं, तो आप इस कैप्सूल का यूज उसमें कर सकते हैं। डोक्सिलिन लैसिड एसिड कैप्सूल का यूज भी छाती में इन्फेक्शन, डो गले में खराश, गले में दुखन या फेफड़ों में किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन रहता हो तो आप इस टैबलेट का यूज कर सकते हैं। लेकिन मैं आज आपको इसके कुछ यूज और बताने वाला हूं। जैसे कि आपके टॉयलेट में जलन रहती है या शरीर में डर्मेटाइटिस रहती है तो इसका यूज उसमें भी किया जा सकता है। अगर आपको ये दोनों प्रॉब्लम रहती है तो आप इस टैबलेट का यूज उसमें भी कर सकते हैं, क्योंकि यह एक एंटीबायोटिक टैबलेट होती है। यह डॉक्सी 100 जो होती है ये एक एंटीबायोटिक टैबलेट होती है और इसके साइड इफ़ेक्ट जो होते हैं वो होते हैं जैसे कि हल्के चक्कर आना, जी घबराना या घबराहट होना, ये सब इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं। और डॉक्सीलैब कैप्सूल के साइड इफ़ेक्ट जो होते हैं वो होते हैं जैसे कि चेहरे पर लालपन आना, हल्की घबराहट होना, बीपी बढ़ जाना या शरीर में एलर्जी से खुजली लगना, ये भी इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं। डॉक्सीलैब एंड डॉक्सी 100 टैबलेट की डोज जो होती है वो होती है, एज जो होती है 15 साल से ऊपर के बच्चे हों या बड़े हों, उन्हें एक कैप्सूल सुबह और एक शाम गर्म पानी से देना चाहिए, जिससे कि आपको अगर नज़ला है, खांसी है या आपके छाती में इन्फेक्शन रहता है तो यह उसे कवर कर लेता है। ये ओरिजिनल कैप्सूल जो होता है वो होता है लैबोरेटरी कंपनी का होता है, जो देखिए इस पे ऊपर भी लिखा है। आप टैबलेट का यूज ना करके डॉक्सी कैप्सूल का यूज कर सकते हैं, क्योंकि इसका रिजल्ट सबसे अच्छा रहता है और यह आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर 20 से 22 रुपये में आसानी से मिल सकता है। डॉक्सीलैब कैप्सूल खांसी वालों के लिए सबसे अच्छा कैप्सूल है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें कमेंट्स बॉक्स में बताएं। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय न्यू वीडियो।